बिस्मिल नादरी के कौमी इसम्बली का इजलास इस वक्त जारी है और ये बजट इजलास है जिसमें बजट के ऊपर बहस हो रही है वैसे तो गुज्तर एक साल से कौमी इसम्बली अपनी वकत खो चुकी थी जब पाकिस्तान तरीके अराकीन इस इसम्बली इस, इस से चले गए थे तो उस वक्त के बाद से लेकर अब तक कौमी इसम्बली में जितनी भी बहस हुई है वो यक तरफा तौर पर हुई है लेकिन अब जो बजट पेश किया गया है इसमें भी अरकान पार्लियामेंट की कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं है अब तक आसिफ अली जरदारी बिलावल भुट्टो जरदारी और इसके अलावा नू लीग के जो रहनुमा है, है उन्होंने तक बजट के ऊपर बहस नहीं की और पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं उनमें से भी कोई ख़ास बड़ी बड़ी तकरीरें देखने को नहीं मिली अगर तनकीद हुई है तो 9 मई के वाक़ के ऊपर तनकीद हुई है पाकिस्तान की जो माशी पॉलिसी हैं उनके ऊपर किसी किस्म की कोई तनकीद दिखाई नहीं दे रही ये नहीं दे बताया जा रहा और ना इसके ऊपर बहस की जा रही है कि गुज्त एक साल के दौरान पाकिस्तान की मीशत को जो नुकसान पहुँचा है उसका जिम्मेदार कौन है हाँ, क्या पी डी एम की हकूमत ने इसलिए ये हकूमत ली थी कि वो पाकिस्तान की मीशत को मज़ीद खराब से खराब तर करती जाएगी या फिर इस मीशत को बहाल किया जाएगा वजीर ख़जाना इस अखडार ने जो दावे किए थे कि मीशत ठीक हो जाएगी और तीस जून तक पाकिस्तान के ज़र मुबाद के झाइायर दस अरब डॉलर तक पहुँच तो जाएंगे वो वादे भी नहीं हो सके इसके साथ साथ जो डॉलर की कीमत है वो भी मुसलसल बढ़ती गई है पाकिस्तान की बरामदात भी कम होती गई हैं महंगाई पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती रहेगी हो गई है लेकिन इस वक्त तो पार्लियामेंट के अंदर जितने भी अरकान हैं वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ इस सब की ज़िम्मेदार है और उसी से इसका हिसाब लेना चाहिए जो बजट हुकूमत ने पेश किया है अब वो बजट बिल्कुल आ, ऐसा समझ लें कि रद्दी की टोकरी में चला जाएगा क्योंकि उस बजट के ऊपर ना तो आईएमएफ का कोई एतवार है ना आईएमएफ ने उसको मानने से आ, माना है बल्कि आईएमएफ ने यह कहा है कि इस बजट को आप नए सिरे से तश्कील दें नया बजट बनाएं, बजट का हजम भी आप दोबारा तय करें बजट के अखराज के ऊपर नज़र षानी करें बजट ख़जारे के ऊपर नज़र करें एफ़ बी आर का जो टैक्स हदफ़ है वो दोबारा आप तय करें जो आपकी नॉन टैक्स आमदन है उसके ऊपर भी दोबारा ग़ौर किया जाए ये सारा का सारी जो एक्सरसाइज है दोबारा होगी तो जो बजट पेश किया गया है इस बजट का कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होने वाला आ, सिर्फ ये वक्त का ज़ियाँ है और कौमी असम्बली का जो इजलास है इसके ऊपर हर रोज़ लाखों करोड़ों रुपये ख़र्च होते हैं अरकान पार्लियामेंट आते हैं एक ला हासिल सी बहस करते हैं जिसका कोई नतीजा नहीं निकलता अपने अपने मसाइल बयान करते हैं नून लीग पीपल्स पार्टी के ऊपर आज कल इल्ज़ाम लगा रही है और पीपल्स पार्टी ये समझती है कि पाकिस्तान की जो माशी तबाही हुई है इसकी जिम्मेदार नून लीग हैं बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुला चैलेंज भी दे दिया है इसहाकदार को कि वो मीशत को ठीक करने में नाकाम रहे हैं सिंध के जो अरकाना पार्लियामेंट हैं उनके ये तहफात हैं कि हुकूमत ने सैलाब में सैलाब मुतासरीन की मदद नहीं की और कोई उनको देखने के लिए वहाँ पर नहीं पहुँचा अगरचे नू लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान मजाक हुए हैं और दोनों दोनों जमातों ने ये इतफाक है कि वो सैलाब मुतासरी के लिए मिलकर काम करेंगे लेकिन ये भी ऐसा लगता है कि सिर्फ जो सैलाब मुतासरी हैं या फिर पाकिस्तान के आवाम हैं उनकी आँखों में झोल ढोल झोंकने के बराबर होगा आज हम चलते हैं पार्लियामेंट के अंदर और आपको दिखाते हैं कि पार्लियामेंट का अजलास कैसा हो रहा है कितने लोग इस अजलास में बैठे हुए हैं और कितनी इसमें दिलचस्पी है अर ने पार्लियामेंट की और इसमें क्या बहस हो रही है और कितने इसमें अखराज आ रहे हैं आज हम आपको ये दिखाते हैं तो आइए हमारे साथ चलें

अभी हम आपको मज़ीद भी दिखाएंगे कि ये देखें पार्लियामेंट की राहदारी है मुकम्मल तौर पर सन्सान दिखाई दे रही है एक दो और आगे ने पार्लियामेंट इस वक्त वहाँ से आ रहे हैं इजलास में शिरकत करने के बाद क्योंकि ने पार्लियामेंट की दिलचस्पी है ही नहीं अंदर ले चलते हैं आपको पार्लीमेंट के हम अंदर आ चुके हैं यहाँ लिफ्टों से तरकन पार्लियामेंट सेकेंड फ्लोर तक जाते हैं और वहाँ से फिर कौमी असम्बली के एवान में चले जाते हैं यह भी हम सेकंड फ्लोर पर आ चुके हैं यहाँ से राइट साइड पर ये वाली ये अपोजिशन लीडर का चैम्बर है राजा रियाज की आप तस्वीर देख रहे होंगे यहाँ से सामने जो गेट नज़र आ रहा है अपोजीशन के अरकान इस गेट के जरिए ऐवान में जाते हैं कौमी इसम्बली के अजलास में और यहाँ से फिर ये सकेंड फ्लोर है दूसरी तरफ से जो हकूमत के अरकान पार्लियामेंट है वो इस राहदारी के ज़रिए जाते हैं कौमी इसम्बली के अजलास में शिरकत करते हैं ये सकेंड फ्लोर है यहाँ से थर्ड फ्लोर पर जाते हैं ऊपर प्रेस गैलरी है वहाँ पर हमारे साफी दोस्त बैठे हुए हैं और वहाँ से आपको दिखाते हैं कि कौमी इसम्बली के अजलास में इस वक्त क्या हो रहा है हमारे साथ रहिए ये थर्ड फ्लोर है है यहाँ से ये यह प्रेस गैलरी है जहाँ से हम आपको कौमी इसम्बली का अजलास है दिखाते हैं तो नाज्रीन यहाँ पर कौमी इसम्बली में आपको बताते हैं कि बजट इज़लास के दौरान जो अर पार्लियामेंट हैं उनके लिए कौन कौन से खाने बनाए जा रहे हैं यहाँ से आप ये देखें ये एक पूरा पुरतीय किस्म के खाने बने हुए, हुए।, हुए हैं बन रहे हैं कबाब लगे हुए हैं बारबी क्यों लगा हुआ है और ताज़ा खाने बन रहे हैं ताज़ा रोटी बन रही है मुख्तल अनवास्म के अकसाम के खाने बावरची बेचारे काम कर रहे हैं मुसलसल कबाब लगा रहे हैं तिक्का बोटी लगा रहे हैं गरम गरम पकवान पक रहे हैं कौम का ये पैसा है जो कि अरकान पार्लिमेंट इस्तेमाल कर रहे हैं बजट में बजट पर कम बहस हो रही है ने पार्लियामेंट के जो मसाइल हैं वो अपने बयान कर रहे हैं लेकिन मसाइल को नहीं हारोल है लेकिन कौमी खजाना आप देखें कि मुसलसल ज़ाय हो रहा है मुसलसल का पाकिस्तान के जो कौमी ख़जाना है हालांकि हकूमत कहती है कि हम किफायत शुारी कर रहे हैं ये किफायत शुरी का हाल है कि यहाँ पर खाने बनाए जा रहे हैं और अरकिन पार्लीमेंट जो खाने खाते हैं अब तोह पार्लीमेंट का कानून भी बन गया ये ना हो कि हम पे हमारे ऊपर को तोहन पार्लीमेंट लग जाए हालांकि जो कुछ पार्लियामेंट में हो रहा है हम वो बयान कर रहे हैं खजाना ख़जानासीहाक डार इस वक्त अजलास में खताब कर रहे हैं और इजलास के अंदर जो लोग हैं वो बहुत कम हैं अराक पार्लियामेंट की तादाद इंतहाई कम है लेकिन वजी ख़जाना इसहाक डारौमी इसम्बली में अराकिन पार्लियामेंट का सवालों के जवाब दे रहे हैं यहाँ से हम प्रेस गरी से आपको दिखा रहे हैं तो नाजरीन आपने कौमी असम्बली के अजलास को देख लिया है कि वहाँ पर कितने लोग इस वक्त बैठे हुए हैं बहुत ही थोड़े से अराकान हैं जो कि बजट इजलास के दौरान बहस में हिस्सा ले रहे हैं बाकी लोग वहाँ पर गप्पे मार रहे हैं और आपने ये भी देख लिया कि किस तरह इन लोगों के खानों पर पकवानों पर रोज़ाना करोड़ों रुपये का खर्चा किया जाता है यहाँ पर ये जो अशराफिया है पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर इनके लिए सारे जो कानून हैं वो बाईपास कर लिए जाते हैं जब जा इनके मुश्तरक मफादात होते हैं तो कानून साजी भी एक जैसी की जाती है और इसकी जो ताज़ा मिसाल है वो आपने चेयरमैन सेनेट की मरात से मुतल बिल देखा होगा जिसमें चेयरमैन सेनेट और सबका चेयरमैन सीनेट कोता हयात मरात दी गई हैं तनख्वाह दी जा रही है पेंशन दी जा रही है और उनके जो मुलाजमी हैं उनके भी अखराजात किए जा रहे हैं लेकिन ज़ाहिर है कि जो अरकान पार्लियामेंट हैं वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान के जो गरीब आवाम हैं मुतवस तबके के अवाम हैं, उनके लिए पार्लियामेंट कुछ करने में नाकाम रही है पी डी एम की हुकूमत भी लोगों को रोज़गार फराम करने में नाकाम रही महंगाई कंट्रोल करने में नाकाम रही और जो दीगर पाकिस्तान के माशी मसाइल थे वो भी नाकाम रही है मुकम्मल तौर पर वो मसाइल हल नहीं हो सके भरपूर कोशिश के बावजूद जो पी डी एम की हुकूमत है वो भी पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो हल करने में नाकाम रही है अब ये आ, आ, बातें और जो अफवाहें हैं वो सरगरम हैं सिर्फ हुकूमत ने मौजूदा हुकूमत ने एक से डेढ़ महीने का बजट दिया है क्योंकि एक से डेढ़ महीने के अंदर अंदर यह हुकूमत ख़त्म हो जाएगी अब देखना यह है कि इस बजट का क्या होता है और फिर ये हुकूमत कितनी देर तक बरसर अकतदार रहती है आज के लिए इतना ही इस वीडियो को आप कमेंट सेक्शन में जाकर लाइक कर सकते हैं और अपनी राय का भी इजहार कर सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया